فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفقه ونفثه ثم قصت قلوبهم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يحبط من خشية الله برادران اسلام خواتین ملت جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ آج مجالس رمضان میں سے دوسری مجلس ہے اور اس مجلس کا عنوان ہے دلوں کی سختی اسباب اور ان کا علاج مجھے اس عنوان کے دو اہم پہلو آپ کے سامنے بیان کرنے ہیں پہلا اس عنوان کا جس پہلو پر میں روشنی ڈالوں گا وہ ہے انسان کا دل جب سخت ہو جاتا ہے یا انسان پر جب سنگ دلی طاری ہوتی ہے تو اس کے انسان کی زندگی پر کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں کیا نتیجے ظاہر ہوتے ہیں اور اس عنوان سے متعلق دوسرا پہلو ہے کہ انسان سخت دلی کا علاج کیسے کرے اور سنگ دلی کو نرم دلی میں کیسے بدل سکتا ہے کتاب و سنت کی روشنی میں انشاءاللہ میں اس کو واضح کرنے کی کوشش کروں گا تو اس عنوان کا جو پہلا جانب ہے وہ ہے انسان کی زندگی پر سنگ دلی کے کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں میرے محترم مسلمان بھائیو مسلمان کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے سب سے زیادہ جو سخت سزا دی جاتی ہے سب سے زیادہ جو سخت عذاب دیا جاتا ہے وہ انسان کا سنگ دل ہونا ہے سخت دل ہونا ہے یہ اللہ کا وہ عذاب ہے کہ جب انسان کا دل سخت ہو جاتا ہے تو کوئی بات اس پر اثر انداز نہیں ہوتی نہ قرآن مجید کی آیتیں نہ انسانی زندگی کے حوادث نہ دنیا میں نظر آنے والے اللہ تعالیٰ کی آیتیں اور نشانیاں کوئی چیز انسان پر اثر انداز نہیں ہوتی ہے اسی لیے امام ابن قیم رحمہ اللہ بیان کرتے ہیں کہ سب سے بڑا عذاب اللہ تعالیٰ کی طرف سے انسان کا سخت دل ہونا ہے انسان کا سنگ دل ہونا ہے انسان جب سخت دل ہو جاتا ہے تو حد سے زیادہ تجاوز کرتا ہے ظلم اور بربریت کی اللہ کی مخلوق پر انتہا کر دیتا ہے قرآن مجید کی آیتوں کا آپ مطالعہ کر لیں سابقہ قوموں میں اپنی انبیاء کے ساتھ کیا سلوک کیا ان کے ساتھ کیا برتاؤ کیا کیسے کیسے سزائیں کیسی کیسی مصیبتیں اور تکلیفیں انبیاء کو دی گئیں اللہ تعالیٰ نے وہ مثالیں وہ عبرت کی چیزیں مسلمانوں کو بطور نصیحت بیان کیا ہے قرآن مجید نے سنگ دلوں کی طرف سے انبیاء کو جو سزائیں دی گئیں
जो तकलीफें पहुंचाई गई उसमें से एक तकलीफ कुरान में अल्लाह ने यह बयान किया है कि कभी इंसान, ताकतवर इंसान, कमजोर इंसान को उसके शहर से, उसके घर से, उसकी जमीन से और उसके मुल्क से निकालने पर तुल जाता है। ताकत का घमंड होता है, ताकत का जाम होता है और अल्लाह की जमीन पर वो ये समझता है कि ताकत के बलबोते पर मैं कुछ भी कर सकता हूं। और आज दुनिया में आप देख लें, काफिरों की तरफ से मुसलमानों को उनकी सरजमीन से, उनके घरों से, उनकी जायदाद से, उनके मुल्क से, उनके शहर से निकालने की कितनी कोशिशें हो रही हैं। फलस्तीन से मुसलमानों का निकाला जाना हमारी अपनी आंखों के सामने है। बर्मा में मुसलमानों को जो तकलीफें दी गई, जो मुसीबतें दी गई और जो ऐलान किया गया कि यहां मुसलमानों के लिए कोई जगह नहीं है, हमारी आंखों के सामने ये भी चीज वादे है। और आसाम में मुसलमानों को उनके घर बार छोड़ने पर जो मजबूर किया जा रहा है वो भी चीज वादे है। संगदिलों की तरफ से ये पहली कोशिश नहीं बल्कि अंबिया के साथ यही कोशिशें हो चुकी हैं। शुएब अलैहिस्सलाम की कौम ने उनसे कहा था कि ऐ शुएब, जिस दावत को लेकर तुम आए हो इससे बाद आ जाओ, इसको तर्क कर दो, इसको छोड़ दो, अगर तुम इससे बाज नहीं आओगे, अगर इसको तुम तर्क नहीं करोगे तो ऐसी सूरत में हम तुम्हें शहर से निकाल देंगे, शहर से दरबदर कर देंगे। और मुनाफिकीन ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा के ताल्लुक से जो तबसरा किया था कुरान मजीद के सूरे मुनाफिकून में अल्लाह ताला ने उसको बयान किया है, वादे किया है लयखुरिजन्नल अअज़्ज़ु मिनहल अज़ल, कि इज्जत वाला इंसान दलील को निकाल देगा। वो समझते थे कि मोमिन दलील हैं, अल्लाह ने कहा वलिल्लाहिल इज्जत वली रसूलिही वलिल मोमिनीन, हालांकि इज्जत तो अल्लाह के लिए है, उसके रसूल के लिए है, मोमिनों के लिए है। तो संगदिलों की तरफ से हमेशा ये कोशिश होती है कि मुसलमानों को उनके शहर से, उनके करिए से, उनकी जमीन से बेदखल कर दिया जाए। इसी तरीके से संगदिलों की तरफ से जो सजा दी जाती है वह है जेल में बंद कर दिया जाना, जेल में डाल दिया जाना। यूसुफ अलैहिस्सलाम का वाकया आपके सामने है कि कैसे इफ्फत की वजह से, इस्मत की हिफाजत करने की वजह से, बुराई की तरफ मायल ना होने की वजह से यूसुफ अलैहिस्सलाम को कैद कर दिया गया और जितने रसूल आए सारे रसूलों के साथ उनके कौम के लोगों ने यही मामला किया, यही सलूक किया, धमकी दी कि बाद आ जाओ, तर्क कर दो वरना हम तुम्हें कैद कर देंगे। इसी तरीके से एक मजहर, एक असर अंबिया को जलाने की कोशिश की गई, जलाकर उन्हें मारने की कोशिश की गई। इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वाकया हमारे सामने है कि जब तौहीद का आलम बुलंद किया, तौहीद की दावत देने लगे तो कौम के लोगों ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जलाने के लिए, उन्हें खत्म करने के लिए जो कोशिश की, कुरान मजीद इन अल्फाज में उनका तذकरा करता है हर्रिकूहु वंसुरू आलिहतकुम, कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम को तुम जला दो और अपने माबूदों की मदद करो। और अस्हाबे उखदूद का वाकिया अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में नकल किया है कि ईमान लाने की वजह से, इस्लाम कबूल करने की वजह से बादशाह ने खंदकें खोदने का हुक्म दिया, आग जलाने का हुक्म दिया, एक बात दीगरे आग में डाले जा रहे थे, आग में झोंके जा रहे थे। एक मां अपने मासूम बच्चे को लिए हुए जब कौम के लोगों के पास आई, उन्होंने बच्चे को डालना चाहा, बच्चे को आग में झोंकना चाहा, मां हिचकिचाती है, मां आगे पीछे होती है, बच्चा अपनी मां से कहता है कि मां इस आग से न घबराना, इस आग से न डरना, इसके बाद हमेशा की जन्नत है, इसके बाद हमेशा की नेमतें हैं,
मां अपने बच्चे के साथ आग में कूद जाती है। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, आज भी आप दुनिया के हालात का जायजा ले लें, मुसलमानों के कितने घरों को जलाया गया और घरों के साथ बजाते खुद मुसलमानों को, कितने मोमिनों को जिंदा जला दिया गया, जिंदा आग के हवाले किया गया। इसी तरीके से काफिरों ने मुसलमानों के साथ, संदिलों ने मोमिनों के साथ जो सुलूक किया वो है उनका कत्ल करना, दुनिया से उनको नेस्त नाबूद करना। खुबैब अलैहिस्सलाम का वाकया हमारे सामने है कि खुबैब अलैहिस्सलाम रज़ियल्लाहु अन्हु को, खुबैब रज़ियल्लाहु अन्हु को मक्के के काफिरों ने गिरफ्तार करके लाया, सूली पर लटकाना चाहा। सूली पर लटकाते हुए खुबैब ने इजाजत तलब की कि दो रकात नमाज अदा करने की मुझे इजाजत दो। दो रकात नमाज अदा किया और मुख्तसर किया नमाज को। उसके बाद कहा, मेरा दिल तो यह चाहता था कि नमाज को लंबी करूं, नमाज को तवील करूं, लेकिन कहीं तुम मुझे ये ताना न देने लगो कि खुबैब ने मौत से डर कर लंबी नमाज अदा की है, ये ताना कहीं मुझे सुनना न पड़े, इसलिए मैंने नमाज को मुख्तसर कर दिया है, नमाज को हल्की कर दिया है। उसके बाद सूली पर लटकाने के लिए लाया गया और कहा कि ऐ खुबैब, शायद आज तुम ये चाहते हो, ये ख्वाहिश कर रहे होगे कि तुम्हारी जगह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूली पर लटकाए जाते और तुम अपने घर में आराम के साथ, इत्मीनान के साथ बैठे होते, आराम कर रहे होते, शायद आज ये तमन्ना, ये ख्वाहिश तुम्हारी होगी। खुबैब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जवाब दिया, कहा मैं तो ये भी ख्वाहिश नहीं करता, ये भी तमन्ना नहीं करता कि मैं सूली से छूट जाऊं और उसके बदले में जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पांव में एक कांटा भी छुप जाए, एक कांटा भी छुप जाए, उसकी वजह से आपको तकलीफ हो और उसके बदले में मुझे सूले से छोड़ दिया जाए, मुझे यह भी गवारा नहीं है। अंबिया को कत्ल करने की कोशिश की गई, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावती उमूर के लिए और कतील का चंदा जमा करने के लिए जब यहूदियों के पास गए तो यहूदियों ने छत के ऊपर से एक पत्थर डालकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने की और दुनिया से नेस्त नाबूद करने की कोशिश की गई। यह जुल्म और बर्बरियत का आलम संगदिलम की तरफ से हमेशा चलता है और आज भी चल रहा है। संगदिले की एक अलामत, एक निशानी, एक असर यह भी होता है, कुरान मजीद की आयतें उसके सामने पढ़ी जाती हैं, तिलावत की जाती हैं, लेकिन उसके दिल पर कोई असर नहीं होता, कोई असर उसका दिल कबूल नहीं करता। कुरान मजीद की आयतें आप पढ़ दीजिए, अंबिया के वाकयात आप बयान कर दीजिए, अहादीसे मुबारका में जो वाकयात बयान किए गए हैं वो आप बयान कर दीजिए, सख्त दिली का सबसे बुरा जो असर इंसान की जिंदगी पर, उसकी हयात पर पड़ता है वो है कि कुरान मजीद की आयतों से वो इंसान इबरत नहीं हासिल करता, वाकयात से इबरत नहीं हासिल करता। और इसी तरीके से जो हवादिस उसके अपने सामने होते हैं उनसे वो इबरत और नसीहत हासिल नहीं करता। इसी तरीके से जो आसार संगदिली की वजह से, सख्त दिली की वजह से इंसान की जिंदगी पर मुरतब होता है वो ये कि नमाज में सुस्ती, ज़कात की अदायगी में सुस्ती, हज करने में सुस्ती, नेक आमाल की अदायगी में सुस्ती, जो भी नेकी उसके सामने आती है उसकी अदायगी में सुस्ती। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में मुनाफिकीन के ताल्लुक से यह बयान किया कि जब वो नमाज पढ़ने के लिए आते हैं इस हालत में आते हैं कि सुस्त होते हैं, सुस्ती के साथ नमाज की अदायगी, सुस्ती के साथ अल्लाह की इबादत, सुस्ती के साथ कुरान मजीद की तिलावत, सारे काम जो वो अंजाम देते हैं इंतहाई सुस्ती के साथ, काहिले के साथ। अगर आज हम मुसलमान अपना जायजा ले लें, कुरान मजीद की तिलावत होती है सुस्ती के साथ, नमाजों का एहतमाम होता है सुस्ती के साथ, ज़कात की अदायगी में सुस्ती, कितने मालदार हैं अल्लाह ने उनको माल अता किया है, नेमतें दी हैं, लेकिन इसके बावजूद हज की अदायगी में सुस्ती, ये सारी चीजें संगदिली की निशानी है।
सख्त दिले की निशानी है। मुसलमान को चाहिए कि अपने और अपने आसपास के मुसलमानों पर गौर करे। संगदिली की निशानियों में से, अलामतों में से और उसके आसार में से एक असर यह भी है कि इंसान जमीन में फसाद फैलाता है। जमीन में फसाद फैलाना, अमन अमान को तबाह करना, चाहे ये फसाद किसी भी नौयत का हो, तन्हा इंसान किसी और इंसान पर जुल्म करे, मुसलमान पर जुल्म करे, काफिरों पर जुल्म करे, या किसी की जमीन और जायदाद पर जुल्म करे, कोई और फसाद मचाए, किसी को कत्ल करे, किसी को मारे, किसी को तकलीफ दे, सारी चीजें फसाद में शामिल हो जाती हैं। यह भी संगदिली की अलामत है कि एक पड़ोसी अपने पड़ोसी को तकलीफ देता है, एक मुसलमान अपने दूसरे मुसलमान भाई को तकलीफ देता है, एक मुसलमान बिला वजह किसी काफिर को तकलीफ देता है। यह सारी चीजें संगदिली की अलामत है, संगदिली की निशानियां। इसके अलावा और बहुत सारी अलामतें हैं, लेकिन वो ये अहम अलामतें हैं जिनका अल्लाह ताला ने इंतहाई एहतमाम के साथ जिक्र किया। जब किसी इंसान का दिल सख्त हो जाता है, उसका इलाज क्या है? संगदिली को कैसे दूर किया जा सकता है? संगदिली को कैसे खत्म किया जा सकता है? कुरान मजीद ने संगदिली के खत्म करने के लिए, सख्त दिली को दूर करने के लिए बहुत सारे इलाज तजवीज किए हैं। उसमें सबसे पहला इलाज है संगदिली को दूर करने के लिए, सख्त दिली को दूर करने के लिए, अल्लाह के कलाम की तिलावत, कुरान मजीद की तिलावत। कुरान मजीद अल्लाह का वो कलाम है, अल्लाह की वो किताब है। दुनिया का सख्त से सख्त इंसान उसकी तिलावत कर ले, उसकी आयात पर, उसके वाकियात पर, उसके बयान करदा अहकामात पर अगर कोई संग दिल से संग दिल इंसान पढ़ ले, उसकी तिलावत कर ले, तो उसका दिल नर्म हो जाएगा, हिदायत के लिए रास्ते खुल जाएंगे। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इस बात की तरफ इशारा किया कि लो अंदल्ला हादल कुरान आला जबल लरअयतहु खाशिअ मुतसद्दिअ मिन खशियतिल्लाह। इस कुरान को अगर हम पत्थर पर नाजिल करते, दुनिया में सख्त चीज अगर कोई हो सकती है तो वो पत्थर है। सबसे ज्यादा सख्त दुनिया में अगर कोई चीज हो सकती है तो पत्थर है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया कि अगर इस कुरान मजीद को हम पत्थर पर नाजिल करते, पत्थर पर उतारते, तो पत्थर अल्लाह के डर से फट जाता, अल्लाह के डर से थर्राने लगता, अल्लाह की खशियत पत्थर पर तारी हो जाती। अगर यह कुरान मजीद पत्थर को मोम कर सकता, पत्थर को फोड़ सकता है, पत्थर में अल्लाह की खशियत तारी कर सकता है, तो क्या एक इंसान के सख्त दिल को नरम नहीं कर सकता? क्या इस कुरान मजीद से एक संग दिल इंसान का दिल नरम नहीं हो सकता, मोम नहीं हो सकता? फुज़ैल इब्न अय्याद रहिमहुल्लाह का वाकिया हाफिज़ इब्न हजर रहिमहुल्लाह ने तहज़ीब उत्तहज़ीब में नकल किया है। हाफिज़ इब्न हजर रहिमहुल्लाह फरमाते हैं, एक डाकू चोर, लोगों के घरों को लौटने वाले इंसान, एक मर्तबा घर को लौटने के लिए नकब्ज लगा रहे थे, नकब्जने कर रहे थे, किसी कुरान मजीद की तिलावत करने वाले की तिलावत को सुना, अलम यअनि लिल्लज़ीन आमनु अन तख्शअ कुलूबहुम लिज़िक्रिल्लाह वमा नज़ल मिनल हक, क्या अभी वो वक्त नहीं आया कि अल्लाह के जिक्र से, अल्लाह के जिक्र से लोगों के दिल डर जाएं, नरम हो जाएं, मौन हो जाएं? क्या अभी वो वक्त नहीं आया? कुरान मजीद की ये आयत करीमा सुनते हैं, कुरान मजीद की ये आयत करीमा उनके कानों में पढ़ते हैं, तो फुज़ैल इब्न अय्याद रहिमहुल्लाह कहते हैं कि हां, तौबा करने का अब वक्त आ गया है, अल्लाह से डरने का वो वक्त आ गया है। नकब लगाने के बजाय मस्जिद हराम का रुख करते हैं, मस्जिद हराम में जाते हैं, अल्लाह के दरबार में तौबा करते हैं और मस्जिद हराम में इबादत को अपने तौबा की अलामत क्या करार देते हैं और कहते हैं कि जो जिंदगी अल्लाह ताला ने मुझे अता की है, जो जिंदगी अल्लाह ताला ने मुझे दी है, इस जिंदगी को मस्जिद हराम में रब की इबादत करते हुए मैं गुजार दूंगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा
एक मरतबा फरमाया करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात में बेदार हुई। बेदार होने के बाद अल्लाह के नबी अलैहि सल्लम ने कहा कि आयशा, मैं अपने रब की इबादत करना चाहता हूं, मैं नमाज पढ़ना चाहता हूं, अपने रब से अपना ताल्लुक मजबूत करना चाहता हूं। आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कहा कि अल्लाह के नबी अलैहि सल्लम, मैं आपका क़ुर्ब चाहती हूं, आपसे करीब रहना पसंद करती हूं, लेकिन साथ ही मैं आपकी इबादत में कोई खलल पैदा नहीं करूंगी। नबी अलैहि सल्लम इबादत करने लगे, इबादत में मशगूल हो गए। नबी अलैहि सल्लम ने इबादत करते हुए अल्लाह को राजी करने के लिए रब के दरबार में जब आते हैं तो रोते हैं, आंसू बहाते हैं, गिड़गिड़ाते हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने रोते हुए कुरान मजीद की यह आयत करीमा तिलावत की, इन्ना फी खल्क़िस समावाति वल अर्द वख्तिलाफिल लैल वन नहार लआयातिल लिउलिल अलबाब, के आसमान और जमीन के पैदा किए जाने में, इन्ना फी खल्क़िस समावाति वल अर्द, ये आसमान जिसको अल्लाह ने पैदा किया है, यह जमीन जिसको अल्लाह ने पैदा किया है, और जो कुछ निशानियां अल्लाह ताला ने पैदा की हैं, लआयातिल लिउलिल अलबाब, नसीहत हासिल करने वाले के लिए इनमें इबरत की चीजें हैं, इबरत का सामान है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वैलुन, उस इंसान के लिए वैल है, बर्बादी है, हिलाकत है, तबाही है, जो कुरान मजीद की इस आयत करीमा को पढ़ता है फिर उस पर गौर और फिक्र नहीं करता। कुरान मजीद की इस आयत करीमा को पढ़ने के बाद जो गौर और फिक्र नहीं करता, तदब्बुर नहीं करता, नसीहत हासिल नहीं करता, उसके लिए वैल है, और वैल जहन्नम की एक वादी है। दिलों को मोम करने के लिए सबसे बेहतरीन चीज, सबसे बेहतरीन इलाज कुरान मजीद की तिलावत है। इसी तरीके से अल्लाह ताला ने अल्लाह के जिक्र को, कुरान मजीद कुरान मजीद अल्लाह का जिक्र है, लेकिन उसके अलावा अल्लाह ताला ने उमूमन अल्लाह के जिक्र को संगदिली का इलाज तजवीज किया। संगदिली का एक इलाज यह भी है कि आप अल्लाह का हमेशा जिक्र करते रहें, अल्लाह को याद करते रहें। जो इंसान अल्लाह को याद करेगा, अल्लाह का जिक्र करेगा, तो उससे दिल नरम हो जाते हैं, दिल नरम हो जाते हैं। कुरान मजीद की आयत करीमा बिल्कुल सरी है। इसी तरीके से अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की एक हदीस है, अब फरमाते हैं, खल्लतानी और खसलतान, दो आदतें, दो खसलतें ऐसी हैं कि अगर कोई मुसलमान उनकी हिफाजत कर ले वो जन्नत में दाखिल हो जाएगा, वो जन्नत में चला जाएगा। ये दो खसलतें अमल करने के हिसाब से बहुत आसान हैं, बहुत आसानी के साथ मुसलमान अमल कर सकता है, लेकिन अमल करने वाले मुसलमान बहुत कम हैं, बहुत कम लोग इन पर अमल करेंगे। उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो खसलतें क्या हैं बयान करते हुए कहा, वो दो खसलतें ये हैं कि इंसान जब सोने के लिए अपने बिस्तर पर चला जाता है, बिस्तर पर जाने के बाद इंसान 10 मरतबा सुभान अल्लाह, 10 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह, 10 मरतबा अल्लाहु अकबर का एहतमाम कर ले। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम सलाम ने फरमाया कि 150 ये अल्फाज हैं, 150 ये अधकार हैं, ये 30 अधकार हैं। 10 मरतबा सुभान अल्लाह, 10 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह, 10 मरतबा अल्लाहु अकबर का एहतमाम कर ले सोते हुए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जबान में तो 30 हैं, जबान में तो 30 हैं, लेकिन उनका सवाब कितना मिलेगा, उनका अजर कितना मिलेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे बयान किया, कहा कि 1000 के बराबर अल्लाह ताला उसको अजर अता करेगा, 1000 के बराबर अल्लाह ताला उसको सवाब देगा। उसी तरीके से अल्लाह के नबी अलैहि सलाम ने फरमाया कि नमाज के बाद, फर्ज नमाजों के बाद अगर कोई अल्लाह का जिक्र करता है, जिक्र का एहतमाम करता है,
33 मर्तबा सुभान अल्लाह, 33 मर्तबा अल्हम्दुलिल्लाह, 34 मर्तबा अल्लाहु अकबर इसका एहतमाम कर लेता है। जबान में तो इंतहाई कम है लेकिन मीजान में अजर में बहुत भारी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा ने सवाल किया, सहाबा ने पूछा ऐ अल्लाह के नबी, ये आमाल तो बहुत हल्के हैं लेकिन क्यों इन आमाल पर अमल करने वाले इंतहाई कम मिलेंगे, इंतहाई कम मुसलमान इन पर अमल करेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अमल करने वाले कम इसलिए होंगे कि मुसलमान फर्ज नमाज के अदा करने के बाद अमल करने के इरादे से बैठेगा, अमल करने के इरादे से आएगा, शैतान उसके पास आकर उसको अपनी कोई जरूरत याद दिला देगा। शैतान की जरूरत याद दिलाने के बाद मुसलमान जिक्र को छोड़कर अल्लाह को याद करने को छोड़कर अपनी जरूरत के पीछे लग जाएगा। इसी तरीके से सोते हुए जब मुसलमान इरादा करेगा कि अल्लाह का जिक्र कर लो, अल्लाह को याद कर लो, शैतान उसके पास आएगा और थपकी देकर उसको सुला देगा कबल इसके कि वो अल्लाह को याद कर ले, अल्लाह का जिक्र कर ले। अल्लाह को याद करने से, अल्लाह का जिक्र करने से इंसान का दिल मोम हो जाता है और दिलों की सख्ती, दिलों की संगदिली दूर हो जाती है। इसी तरीके से जिन चीजों से इंसान का दिल मोम हो जाता है, दिलों की सख्ती दूर हो जाती है, उसमें से तीन चीजें अल्लाह ताला ने कुरान मजीद की एक सूरत में बयान की। अल्लाह ताला फरमाते हैं अल्हाकुमुत तकाफुर हत्ता ज़ूरतुमुल मकाबर, कि इंसान को कसरत माल ने, कसरत औलाद ने, जमीन और जायदाद की कसरत ने गफलत में डाल दिया, इंसान गफलत में पड़ा हुआ है। इमाम कुर्तुबी रहिमहुल्लाह इस सूरत की तफसीर में बयान करते हैं कि अल्लाह ताला ने दिलों को मोम करने के लिए तीन इलाज बयान किए। सबसे पहला इलाज है, सबसे पहली चीज है मौत को याद करना। मौत को याद करना, मौत को याद करने से इंसान का दिल नरम हो जाता है। हम कितने इंसानों को देखते हैं अपने सामने मरते हुए, कितने लोगों को हमने देखा है कि उनके जनाजे अपने सामने उठते हुए, कितने इंसानों को हमने अपने हाथों से दफनाया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अक्सिरु मिन ज़िक्रि हाज़िमि लज़्ज़ात, लज्जतों को तोड़ने वाली चीज को बहुत ज्यादा याद किया करो, बहुत ज्यादा याद किया करो, कसरत के साथ याद करो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अगर कोई मौत को कसरत के साथ याद करता है तो उसका दिल सख्त हो, सख्त दिल नरम हो जाता है, मौन हो जाता है। मौत को याद करने से इंसान का दिल मौन हो जाता है, दिलों की शक्ति और संगदिली दूर हो जाती है। इसी तरीके से इमाम कुर्तुबी रहिमहुल्लाह बयान करते हैं दूसरा इलाज यह है संगदिली को दूर करने के लिए, संगदिली को खत्म करने के लिए, किसी इंसान का इंतकाल का वक्त करीब है, मौत आ चुकी है, सकरात के आलम में है, उसका मुशाहिदा अगर कोई इंसान कर ले, उसका मुशाहिदा अगर कोई इंसान कर ले, मरने वाले इंसानों का मुशाहिदा करने से इंसान के दिल नरम हो जाते हैं, इंसान के दिल मोम हो जाते हैं। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, इमाम इब्न अबी दुनिया रहिमहुल्लाह ने अल मुहतदिरून यानी ऐसे इंसान जो दुनिया से रुखसत हो रहे थे, आखिरत की तरफ अपना कदम बढ़ा रहे थे, ऐसे इंसानों के वाकियात को अपनी इस किताब में जमा किया है। माद इब्न जबल रहिमा रजी अल्लाहु अन्हु की जब मौत का वक्त करीब आता है, माद इब्न जबल रजी अल्लाह तआला रोने लगते हैं। किसी ने सवाल किया, पूछा आप दुनिया से रुखसत होते हुए, दुनिया से जाती हुई रो रहे हैं? कहा मैं जिंदगी के बका के लिए नहीं रो रहा हूं, दुनिया की मोहब्बत में आंसू नहीं बहा रहा हूं, बल्कि मैं इसलिए रो रहा हूं पता नहीं मरने के बाद मेरा क्या आलम हो,
मरने के बाद मेरा क्या हश्र हो, इसलिए कि अल्लाह ताला ने दुनिया के सारे इंसानों को दो हिस्सों में तकसीम किया है। दुनिया के सारे इंसान अल्लाह की दो मुट्ठियों में हैं, एक मुट्ठी जन्नत के लिए है और एक मुट्ठी जहन्नम के लिए है। पता नहीं मैं मौत के आगोश में चले जाने के बाद किस मुट्ठी में अल्लाह ताला मेरा हश्र करेगा, आया जहन्नम की मुट्ठी में अल्लाह ताला मेरा हश्र करेगा या जन्नत की मुट्ठियों में से अल्लाह ताला मुझे रखेगा, किस मुट्ठी में मेरा हश्र होने वाला है इसका मुझे पता नहीं है। इसलिए मैं दुनिया से जाते हुए आंसू बहा रहा हूं। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, शेख अली अलकरनी हफीदाहुल्ला ने एक वाकिया बयान किया है। वो फरमाते हैं कि एक इंसान सवारी पर कहीं जा रहा था, गुजर रहा था, अचानक सवारी में कुछ खराबी पैदा हो गई। अपनी सवारी को सड़क के किनारे उस इंसान ने रोक दिया। उस इंसान ने अपनी सवारी को सड़क के किनारे रोक दिया, रोकने के बाद उसके इसलाह और उसकी मरम्मत में लगा हुआ था कि पीछे से एक सवारी आती है उसको मार देती है। वो इंसान जख्म के आलम में तड़पने लगता है। कुछ लोगों ने उसको उठाया और सवारी में डाल दिया, अस्पताल ले जाने लगे, अस्पताल मुंतकिल करने लगे। अस्पताल मुंतकिल होते हुए उसकी जबान हिल रही है, जबान पर कुछ कलिमात जारी हैं। कलिमात क्या हैं, क्या अल्फाज उसकी जबान से अदा हो रहे हैं, सुनाई नहीं दे रहे हैं। सवारी में सवार एक इंसान अपना कान उसके मुख के करीब ले जाता है, कोशिश करता है सुनने की कि क्या कलिमात उसकी जबान से अदा हो रहे हैं। सुनता है वो आदमी जख्मी हालत में कुरान मजीद की आयतों की तिलावत कर रहा है, कुरान मजीद की आयतें वो इंसान पढ़ रहा है। इसी हालत में अस्पताल मुंतकिल किया गया, इलाज करने की कोशिश की गई लेकिन इलाज नाकाम रहा। दुनिया से जुदा होते हुए आखिरी जो कलिमात उसकी जबान पर जारी थे, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, इन आखिरी कलिमात के साथ वो इंसान इस दुनिया से जुदा हो गया। एक और वाकिया उन्होंने नकल किया है, फरमाते हैं कि एक और शख्स, एक नौजवान को मैंने देखा, एक नौजवान को मैंने देखा कि एक लड़की के साथ महवे गुफ्तगू है, गुफ्तगू कर रहा है। मैंने सोचा कि उस नौजवान के पास जाकर उसको नसीहत कर दूं, कुछ कलिमात नासिहाना उसके सामने अदा कर दूं। ये सोचकर मैं उसके करीब गया नसीहत करने के लिए। जब उसने मुझे देखा कि मैं उसके करीब आ रहा हूं, उसने समझा कि अमर बिल मारूफ और नहि अनिल मुनकर के कोई जिम्मेदार हमारे पास आ रहे हैं, डर गया और लड़की वहां से चली गई। उसके बाद मुझे देखकर जब वो घबरा रहा था तो मैंने उससे कहा, ना मैं पुलिस का आदमी हूं और ना ही हयतुल अमर बिल मारूफ नहीं अल मुनकर का कोई जिम्मेदार। मैंने तुमको नसीहत करने के लिए, कुछ नासिहाना कलिमात अदा करने के लिए मैं यहां आया हूं। नासिहाना कलिमात कुछ अदा किए, नासिहाना कलिमात सुनने के बाद वो नौजवान रोने लगा, आंसू बहाने लगा। उनका बयान है कि दो हफ्ते गुजर गए नसीहत करते हुए, अचानक मेरे टेलीफोन की घंटी बजने लगी। मैं बात करने लगा, सवाल करता हूं, पूछता हूं कि कौन है। वो कहता है, वही नौजवान जिसको तुमने दो हफ्ते पहले नसीहत किया था, मैं तुमसे मिलने का मुतमन्नी हूं, मिलना चाहता हूं। वो कहते हैं कि जब वो मुझसे मिलने की ख्वाहिश का इजहार कर रहा था, मैं उसके घर गया, घर पर दस्तक देने लगा, दरवाजा खोला गया, उसका बाप मेरे सामने खड़ा हुआ था। मैंने उस नौजवान का नाम लेकर उससे सवाल किया, उससे पूछा कि ये नौजवान से मैं मिलने के लिए यहां आया हूं। बाप आंसू बहाते हुए कहता है, किस नौजवान से तुम मिलना चाहते हो, किस नौजवान से तुम मिलना चाहता हो
जिस नौजवान का तुमने नाम लिया है वो मेरा बेटा था, अभी मैं अपने बेटे को अपने हाथों से दफन करके आ रहा हूं, अभी मैंने उसको दफन किया है, दफन करके मैं घर आ रहा हूं कि तुम्हारी दस्तक सुनकर मैंने दरवाजा खोला। उसके बाद बाप वो कहता है, उनसे कहता है कि ये नौजवान बुराई में मुलव्वस था, नमाजों का कोई एहतमाम नहीं था, इंतहाई संगदिली के आलम में जिंदगी गुजार रहा था, लेकिन पता नहीं दो हफ्ते से उसकी हालत में अचानक तब्दीली वाक़े हो गई। दो हफ्तों से नमाजों का एहतमाम, फज्र का एहतमाम, सारे अज़कार का एहतमाम, कुरान मजीद की तिलावत, इन सारी चीजों का वो दो हफ्तों से खुसूसियत के साथ एहतमाम कर रहा था, अचानक इंतकाल हो गया। इंतकाल होने से पहले दुनिया से जाने से पहले मेरा बेटा मुझे फजर की नमाज के लिए जगाया करता था, फजर की नमाज के लिए बेदार किया करता था। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, ये और इस किस्म के बहुत से वाकियात हैं कि इंसान ऐसे लोगों के अगर हाल का मुशाहदा करता है जो दुनिया से रुखसत होने वाले हैं, दुनिया से जाने वाले हैं, अगर उनकी हालतों का मुशाहदा कर ले तो इंसान का सख्त दिल मोम हो सकता है। इमाम कुर्तुबी रहिमहुल्ला तीसरी चीज बयान करते हुए कहते हैं कि कब्रों की जियारत, इंसान कब्रों की जियारत कर ले, कब्रों की जियारत से इंसान का दिल मोम हो जाता है, नर्म हो जाता है। मैमून इब्ने महरान रहिमहुल्ला के ताल्लुक से इमाम इब्ने रजब हाफिज इब्ने रजब रहिमहुल्ला ने नकल किया है, वो बयान करते हैं कि मैमून इब्ने महरान रहिमहुल्ला हमेशा कब्रों की जियारत का एहतमाम करते, बल्कि उनके एहतमाम का आलम यह था कि उन्होंने अपने घर में, अपने घर के एक गोशे में एक कब्र खोद ली थी, कब्र बनवा ली थी। जब भी उनका दिल सख्ती महसूस करता, जब भी उनका दिल सख्त हो जाता, मैमून इब्न महरान रहिमहुल्ला कब्र में लेट जाते, अपने अहलुयाल से कहते कि जब तक मैं आवाज न दूं तब तक मुझे बेदार न करना, जब तक मैं न कहूं तब तक मुझे मुखातब न करना। मैमून इब्न महरान कब्र में लेट जाते, देखते कि जब दिल सख्त, दिल नर्म हो गया है, दिल पिघल गया है, अपने घर वालों को आवाज देते, घर वाले आते और उनको कब्र में से उठा लेते। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, हम सारे इंसानों को कब्र ही में जाना है, कब्रों में जाना है, कब्रों में दफन होना है। आप याद कर लें, तसव्वुर कर लें कि दुनिया के सारे इंसान गोया कि हमको अपने हाथों से जनाजे में उठाकर कब्र में दफन कर रहे हों, न माल, न दौलत, न अहल, न अयाल, न रिश्तेदार, कोई चीज न इंसान तसव्वुर करे कि मैं अपने कब्र में लेटा हुआ हूं और मुनकर और नकीर सवाल जवाब करने के लिए अल्लाह के फरिश्ते मेरी कब्र में आए हुए हों। इंसान तसव्वुर करे कि जब सवाल जवाब करने के लिए फरिश्ते आ गए हो, आ रहे हो, उसके क्या हाल होगा, उसका क्या हाल होगा, इंसान तसव्वुर कर ले। और हर इंसान को यह तसव्वुर करना चाहिए, लाना चाहिए। इस तसव्वुर से इंसान का दिल नरम हो जाता है, मोम हो जाता है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, कब्रों की कसरत के साथ जियारत किया करो। इब्तिदा में मैंने कब्रों की जियारत से तुमको मना किया था, लेकिन अब तुम कब्रों की जियारत किया करो, इसलिए कि कब्रों की जियारत से आखिरत याद आती है। कब्रों की जियारत से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाकिम की रिवायत है, कि इंसान का दिल नर्म हो जाता है, इंसान का दिल मोम हो जाता है। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, सख्त दिली का एक इलाज यह भी है कि इंसान यतीमों के सर पर हाथ फेर दे, यतीमों की कफालत कर ले। यतीमों के कफालत करना, यतीमों के सर पर हाथ फेरना, उनको अपने से करीब करना, इससे इंसान का दिल मोम हो जाता है, नर्म हो जाता है। अबू दर्दा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने सलमान फारसी रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास एक खत लिखा, खत तहरीर किया। खत तहरीर करते हुए कहते हैं कि अगर तुम ये चाहते हो कि अपने दिलों को नरम करो, अपने दिलों को मोम करो, तो ऐसी सूरत में यतीम के सर पर हाथ फेरना।
उससे उसको अपने से करीब करना, इससे दिल नरम हो जाते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैंने सुना है कि जो इंसान यतीम के सर पर हाथ फेरे, उसको अपने से करीब कर ले, इससे दिलों की सख्ती दूर होती है। ज़ैनुल आबिदीन रहिमहुल्ला यतीमों की हमेशा किफालत किया करते थे, हमेशा यतीमों को अपने करीब किया करते थे, यतीमों की देखभाल किया करते थे। उनका आलम यह था कि सारी जिंदगी किफालत करते रहे, सारी जिंदगी यतीमों की परवरिश करते रहे, लेकिन किसी को जिंदगी में इस बात का पता नहीं है कि ज़ैनुल आबिदीन रहिमहुल्ला यतीमों की परवरिश करने वाले हैं, यतीमों की देखभाल करने वाले हैं, यतीमों की हाजतों को पूरा करने वाले हैं, उनके सरों पर अपना हाथ फेरने वाले हैं। पता कब चला? जब उनका इंतकाल हो जाता है, दुनिया से उड़ जाते हैं, दुनिया से रुखसत हो जाते हैं, यतीमों का अनाज बंद हो जाता है, तो पता चलता है कि यतीमों की किफालत करने वाला दुनिया से रुखसत हो चुका है, दुनिया से उठ चुका है। आज कितने यतीम हैं, कितने बेवाएं हैं, कितने मसाकीन हैं, मोहताज हैं मदद के, कि क्या कोई है उनकी मदद करने वाला, उनके सरों पर हाथ फेरने वाला, उनकी जरूरतों को पूरा करने वाला, उनकी परवरिश करने वाला। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, अगर हम ये चाहते हैं कि संगदिली को दूर करें, दिलों को मोम करें, तो ऐसी सूरत में हमको चाहिए कि अपने आप को यतीमों से करीब करें, यतीमों के सर पर हाथ फेरें, उनकी परवरिश करें, उनकी किफालत करें, इससे दिल मोम होते हैं। इसी तरीके से इताअत रब्बुल आलमीन की इताअत, कसरत के साथ नेकियां, बुराइयों से दूर रहना, हराम चीजों से अपने आप को बचाना, इससे भी इंसान का दिल मोम हो जाता है, नर्म हो जाता है। और दिलों की सख्ती का एक इलाज यह भी है कि इंसान जब नमाज अदा करता है, नमाज के लिए रब के दरबार में आता है, तो यह सोच कर खड़ा हो, नमाज के लिए यह सोच कर आए कि शायद दोबारा मुझे जिंदगी ना मिले। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक इंसान आया और आपसे कहने लगा कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम, मुझे नसीहत कीजिए और नसीहत इंतहाई मुख्तसर हो। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जब तुम नमाज के लिए खड़े हो जाओ, नमाज पढ़ने लगो, तो ये तसव्वुर करो कि ये तुम्हारी आखिरी नमाज है, ये तुम्हारी आखिरी नमाज है, इसके बाद तुम्हें कोई नमाज नसीब होने वाली नहीं है। अगर इंसान ये सोच ले कि जो नमाज मैं पढ़ने के लिए जा रहा हूं, जो नमाज अदा करने के लिए जा रहा हूं, ये आखिरी नमाज है, इसके बाद मुझे कोई नमाज नहीं मिलेगी, तो इससे खुशू पैदा होगा, दिल में नरमी आएगी, दिल की सख्तियां दूर होंगी। इसी तरीके से सख्ती का एक इलाज यह भी है कि रब से दुआ करें। अल्लाह के नबी अलैहि सलाम ने फरमाया, इन कुलूब बनी बैन इसबाइन मिन असाबी अर्रहमान युकल्लिबुहा कैफ यशा, इंसानों के दिल सारे बनु आदम के दिल अल्लाह की दो उंगलियों के दरमियान है, अल्लाह जैसे चाहता है उसको फेर देता है, जैसे चाहता है वो फेर देता है। नबी अलैहिस्सलाम दुआ किया करते थे, अपने रब से मांगा करते थे, या मुसर्रिफ अल कुरूब सर्रिफ कल्बी अला तातिक, ऐ दिलों को फेरने वाले मेरे दिल को तेरी इताअत की तरफ फेर दे, नेकी की तरफ फेर दे, इबादत की तरफ फेर दे। नबी अलैहिस्सलाम दुआ कर रहे हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम जब अपने लिए दुआ कर रहे हैं, तो हम उम्मती जिनके गुनाहों की माफी की कोई गारंटी नहीं, जिनकी जन्नत की कोई जमानत नहीं, हमको कितना दुआ करना चाहिए, कितना अपने रब से मांगना चाहिए। लिहाजा मुसलमानों को चाहिए कि दिलों को मोम करने के लिए जो कुछ चीज़ें कुरान और हदीस से बयान किए गए हैं, अपने दिलों को मोम करने के लिए और दिलों की सख्ती को दूर करने के लिए इनको अपनाएं, इनको इख्तियार करें। और इसी तरीके से जो मज़ाहिर और जो असरात सख्त दिली की वजह से जाहिर होते हैं, उनसे अपने आप को बचाएं। रब करीम से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम मुसलमानों को जब तक दुनिया में ज़िंदा रखे, अल्लाह ताला नर्म दिल बनाकर
अल्लाह ताला नरम दिल बनाकर, दिलों को मोम बनाकर अल्लाह ताला हम तमाम को जिंदा रखे, मौत दे अल्लाह ताला तौहीद और ईमान पर मौत अता फरमाए, अल्लाह ताला हुस्न खात्मा नसीब फरमाए, बुरे खात्मे से अल्लाह ताला महफूज रखे, आमीन। वाखिर दुआ واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون CIS Center for Islamic Studies کے میرے نوجوان ساتھیوں اور اس عظیم الشان اجلاس کے شرکا پردہ نشین خواتین اسلام CIS نے دلوں کی سختی اور اس کا علاج کے عنوان سے یہ جو پروگرام منعقد کیا ہے یہ بہت ہی مبارک اور مستحسن قدم ہے اور یہ بڑی ضرورت کا موضوع ہے اس لیے کہ موجودہ دنیا میں جو سب سے بڑا مرض سب سے بڑی بیماری انسانوں پر طاری ہے جس مرض میں انسانیت مبتلا ہے وہ دلوں کی موت ہے دلوں کی موت کافر کا دل تو مردہ ہے ہی کافر کے دل پہ موت طاری ہے ہی لیکن مسلمانوں کی اکثریت کی صورتحال بھی یہی ہے کہ صحیح معنوں میں اگر کہا جائے تو ان کے دل مردہ ہیں ان کے ضمیر مردہ ہیں ان کی زندگی میں زندگی نہیں ہے ہمارے اسلاف اس موضوع کو اتنی اہمیت دیتے تھے دلوں کی زندگی دلوں کا تزکیہ اور دل کو مرنے سے بچانا بیمار ہونے سے بچانا کہ مستقل کتابیں ہمارے اسلاف نے لکھی ہیں اور آپ اگر حدیث کی کتابیں اٹھا کر پڑھیں گے تو حدیث کی کتابوں میں جہاں آپ کو کتاب الصلاة کتاب الزکاة کتاب الحج کتاب الصوم جیسے ابواب ملیں گے احکام اور مسائل کے وہیں آپ صحیح بخاری اٹھا کر دیکھو امام بخاری کتاب الرقاق بھی ذکر کرتے ہیں اور دوسرے محدثین کے پاس دیکھو کتاب الزہد رقاق کیا چیز ہے ایسی حدیثیں جس سے دل نرم ہوتا ہے دلوں کو نرم کرنے والی حدیثیں حضرات گرامی سچ کہیں تو آج اس موضوع کی بڑی ضرورت ہے پر اس موضوع پر بولنے والے کم ہیں اس موضوع پہ بہت کم کہا جاتا ہے اس موضوع پہ بہت کم جو ہے لکھا جاتا ہے اللہ کا شکر ہے کہ یہ اس موضوع پر CIS نے یہ جو پروگرام رکھا ہے وہ اس اقدام پر مبارکباد کے مستحق ہیں ابھی آپ نے برادر محترم مولانا عبد الوکیل محمدی مدنی صاحب سے بڑا ہی مفید خطاب سنا دلوں کی سختی اور اس کے علاج پر مجھے اس موضوع کے جس گوشے پہ روشنی ڈالنی ہے وہ ہے دل کیوں سخت ہوتے ہیں آپ نے علاج سنا کہ دل سخت ہو جائیں تو اس کا علاج کیا ہے یہ آپ نے پہلی تقریر میں سنا مجھے یہ بتانا ہے کہ دل سخت ہوتے کیوں ہیں میں نے اپنے موضوع کو شروع کرنے کے لئے سورة الحدید کے ایک آیت کا انتخاب کیا اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں فرمایا أَلَمْ يَأْنِ لِلَّذِينَ آمَنُوا أَن تَخْشَى قُلُوبُهُمْ لِذِكْرِ اللَّهِ وَمَا نَزَلَ مِنَ الْحَقِّ قرآن کہتا ہے کہ ابھی اہل ایمان کے لئے وہ وقت نہیں آیا وہ گھڑی نہیں آئی کہ جو وحی آسمان سے نازل ہوئی ہے جو حق اللہ کی جانب سے آیا ہے اس وحی سے ان کے دل نرم ہو جائیں وَلَا يَكُونُوا كَالَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابِ اور یہ اہل ایمان ان اہل کتاب کی طرح نہ ہو جائیں کہ فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْأَمَدْ جن پر مدتِ دراز گزر گئی فَقَسَتْ قُلُوبُهُمْ اور ان کے دل سخت ہو گئے وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ اور ان میں کے اکثر جو ہے اہلِ کتاب یہود و نصارہ کی اکثریت قرآن کہتا ہے فاسقوں کی ہے بھائیوں انسانی بدن میں دل کی کیا اہمیت ہے دل کی کیا قیمت ہے وہ آپ سب جانتے ہیں انسانی زندگی کا سارا دار و مدار دل کی زندگی پر ہے انسانی زندگی کا سارا انحصار دل کی زندگی پر ہے
और आजा के मुकाबले में दिल को वो मरकजी मुकाम हासिल है कि अगर एक मिनट के लिए दिल काम करना बंद कर दे और यह दिल नाकारा हो जाए तो इंसानी जिंदगी खत्म है। दिल के मुकाबले में किसी का हार्ट टूट जाए सालों जिंदा रहता है, किसी के पैर टूट जाए सालों जिंदा रहता है, इंसान की आंखें फूट जाए सालों जिंदा रहता है। इंसान के और सारे आजा ऐसे हैं वो अगर खराब भी हो जाए नाकारा भी हो जाए जिंदगी चलती रहती है, लेकिन दिल एक ऐसा औजू है, दिल एक ऐसा औजू है, ये अगर खराब हो जाए तो सारी जिंदगी वही खत्म, ये अगर नाकारा हो जाए तो सारा जिस्म नाकारा हो जाए। इसीलिए लिसाने नबुवत ने बुखारी शरीफ की हदीस में फरमाया अला इन फिल जसद मुद्गा, अला इन फिल जसद मुद्गा, इदा सलह सलह الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي القلب। आप फरमाते हैं लोगों सुनो कि इंसान के जिस्म में गोश्त का एक टुकड़ा ऐसा है कि अगर वो ठीक रहता है तो सारा बदन ठीक रहता है, अगर वो टुकड़ा बिगड़ जाए तो सारा बदन बिगड़ जाता है। अला वही अल कल्ब, लोगों सुन रखो कि ये गोश्त का टुकड़ा दिल है। दिल अगर जवान है तो जिस्म जवान है, दिल अगर कमजोर है तो जिस्म भी कमजोर है, जिस्म अगर बूढ़ा है तो जिस्म भी बूढ़ा है, दिल अगर सेहतमंद है तो जिस्म भी सेहतमंद है, और दिल अगर मरीज है तो जिस्म भी जो है मरीज हो जाता है। भाइयों, इंसानी वजूद हकीकत में दिल से इबारत है, दिल से इबारत है। एक नौजवान कोई बूढ़ा है जिसका जिस्म बूढ़ा है, 70-80 साल का बुढ़ापा है, लेकिन उसका दिल जवान है अल्लाह के जिक्र से तिलावत कुरान मजीद से। ये बूढ़ा बूढ़ा होने के बावजूद जवान है। कोई बीमार है जिस्म में 1000 बीमारियां हैं लेकिन उसका दिल सेहतमंद है, उसका दिल तंदुरुस्त है, दिल में कोई बीमारी नहीं, कोई रोग नहीं, ना निफाक है, ना शिर्क है, ना हसद है, ना जलन है, ना कीना कपट है। जिस्म में 1000 बीमारियां हैं लेकिन अगर दिल अगर तंदुरुस्त है तो जिस्म में 1000 बीमारियां रहते हुए वो इंसान तंदुरुस्त है। और उसके मुकाबले में एक तंदुरुस्त इंसान है, तवाना इंसान है, सेहतमंद इंसान है, जिसमें कोई मर्ज नहीं, जिसमें कोई बीमारी नहीं, पर उसका दिल बीमार है, दिल में निफाक है, दिल में शक है, दिल में हसद है, दिल में बोझ और कीना कपट है, तो ऐसा शख्स जिस्म के तंदुरुस्त और तवाना रहते हुए भी बीमार है। हज़रते गिरामी, इस नुक्ते को समझने की बड़ी जरूरत है। इंसानी वजूद हकीकत में दिल से इबारत है और इंसान की कीमत दिल से जो है बनती है। मैंने खुतबे जुमा में भी ये बात जिक्र की थी। सऊदी अरब के मुफ्ती शेख बिन बाज रहमतुल्लाह अलैह, आज से 12 साल पहले जिनका इंतकाल हुआ, आप जानते हैं शेख बिन बाज रहमतुल्लाह अलैह 90 साल की उम्र में इंतकाल किए, 90 साल की उम्र में उनका इंतकाल हुआ। और आपको यह बात भी मालूम होना चाहिए कि जिंदगी के आखिरी सालों में कई अमराज के शिकार थे, और जिनमें सबसे बड़ा मर्ज वो तकलीफ देने के लिए काफी है, इंसान को निढाल करने के लिए काफी है, कैंसर के मर्ज में मुब्तला थे। 90 साल का बुढ़ापा, इंसान 90 साल के बुढ़ापे में सेहतमंद भी हो नाकारा हो जाता है, 90 साल के बुढ़ापे में कैंसर जैसा मोजी मर्ज, कैंसर जैसा तकलीफ देने वाला मर्ज, और उसके बावजूद सारे काम जारी हैं, वो वक्त पे ऑफिस को जा रहे हैं, इलाज भी चल रहा है, सारे काम जारी हैं, फतवे दे रहे हैं, मजामीन लिख रहे हैं, दर्ज दे रहे हैं, तकरीरें कर रहे हैं। हद तो ये है कि जिस जिंदगी की आखिरी रात 3 बजे उनका इंतकाल हुआ, उस रात भी ईशा की नमाज के बाद हसब मामूल लोगों के साथ बैठते हैं, उनके मसाइल सुनते हैं और उनके सवालात के जवाब देते हैं। आपने किसी कैंसर के मरीज को देखा होगा, किसी कैंसर पेशेंट को देखा होगा, आप जानते हैं लास्ट स्टेज में उसकी क्या तकलीफ होती है, क्या सूरत हाल होती है। ये भी तो कैंसर के मरीज हैं, 80 साल के बूढ़े हैं, और रात 3 बजे इंतकाल होने वाला है, और इशाबाद बैठ के दर्श दे रहे हैं, लोगों के सवालात के जवाब दे रहे हैं। ये कौन सी ताकत है, ये कौन सी सेहत है, ये दिल की ताकत है। शेख बिन बाज से लोगों ने उनकी जिंदगी में पूछा भी था कि शेख इस बुढ़ापे में और बीमारियों के इन हुजूम में आपका ये मुसलसल काम करते रहना, बगैर थके हुए मुसलसल काम पे जाना क्या माने रखता है, कौन सी ताकत है। शेख ने कहा पूछने वाले से, या बुनैया, कहा कि बेटे, पूछने वाले से कहा बेटे, दिल अगर जवान हो तो जिस्म का बुढ़ापा नुकसान नहीं करता,
दिल अगर तंदुरुस्त हो तो जिस्म का मर्ज और जिस्म की बीमारियां इंसान को कमजोर नहीं करती। हजरत गिरामी, इन्हीं तमाम मफाहिम को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस एक हदीस में समा दिया कि अला इन्ना फिल जसद मुद्गा इज़ा सलहा सलहा अल जसद कुल्लु व इज़ा फसदत फसद अल जसद कुल्लु अला वही अल कल्ब। दिल पर बहुत सारी आफतें तारी होती हैं, इंसानी दिल पर बहुत सारी आफतें आती हैं, बहुत सारी मुसीबतें आती हैं, बहुत सारे अमराज में इंसानी दिल मुब्तला होता है, जिनमें एक बहुत बड़ा मर्ज, बहुत बड़ी बीमारी दिलों की सख्ती है, जो कि आज का हमारा मौजू है। दिल सख्त हो जाते हैं, इंसानी दिल सख्त हो जाता है, और दिल का मामला भी अजब है। ये नर्म होने पर आए, नर्म होने पर आए तो मोम से भी ज्यादा नरम हो जाए, और अगर सख्त होने पे आए तो पत्थर से भी ज्यादा सख्त हो जाए। कुरान मजीद कहता है ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ فَهِيَ كَالْحِجَارَةِ أَوْ أَشَدُّ قَسْوَةً وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ। कुरान ने कहा इंसानो, तुम्हारे दिल ऐसे सख्त हो चुके हैं, तुम्हारे दिल ऐसे सख्त हो गए हैं कि वो पत्थर जैसे हो गए हैं, अव अशद्दु कसवा, या तुम्हारे दिल पत्थरों से ज्यादा सख्त हो चुके हैं। क्यों? कुरान ने कहा وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ, तुम्हारे दिल पत्थरों से ज्यादा सख्त इसलिए है कि बास पत्थर ऐसे हैं कि उनसे पानी के चश्मे फूट पड़ते हैं। وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ, और बास पत्थर ऐसे हैं कि अल्लाह की खशियत से, अल्लाह के खौफ से वो ऊंचे ऊंचे पहाड़ों से लुढ़क जाते हैं, अपनी जगह से हट जाते हैं और गिर जाते हैं। हज़रते गिरामी, अल्लाह की कसम, ये दिल अगर सख्त हो जाता है, इतना सख्त हो जाता है कि पत्थर भी शर्मा जाए, लोहा भी शर्मा जाए, पत्थर से ज्यादा इंसानी दिल सख्त हो जाता है। उसको समझने के लिए मैं आपको एक मिसाल से समझाता हूं, दिल पत्थर से ज्यादा कैसे सख्त होता है। आप बताओ, अबू जहल एक इंसान था और वह भी अपने पास इंसानी दिल रखता था। अबू लहब एक इंसान था, वह भी अपने बदन में इंसानी दिल रखता था। वलीद बिन मुगीरा इंसान था, वह भी अपने बदन में इंसानी दिल रखता था। लेकिन क्या अबू जहल के दिल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत दाखिल हुई? क्या अबू लहब के दिल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत दाखिल हुई? क्या वलीद बिन मुगीरा के दिल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत दाखिल हुई? नहीं दाखिल हुई, इंसानों के दिल में दाखिल नहीं हुई। लेकिन आपके पास दसियों सबूत मिलते हैं कि पत्थरों के दिल में नबी की मोहब्बत दाखिल हो गई, पत्थरों के दिल में नबी की मोहब्बत दाखिल हो गई। बुखारी शरीफ की रिवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेंबर बनाए जाने से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लकड़ी के एक तने पे जो खुतबा दिया करते थे, लकड़ी का एक तना था, उसे मेंबर के तौर पे इस्तेमाल करते थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मेंबर बना दिया गया और आप पहली मरतबे उस लकड़ी के तने को छोड़कर मेंबर पर खड़े होने जा रहे थे, तो सारे सहाबा ने सुना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी सुना कि लकड़ी के उस तने से बच्चे के रोने की मानिंद आवाज आने लगी, लकड़ी का तना रोने लगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुदा हो गए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको छोड़ दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीधे मिंबर से उतर आए, लकड़ी के उस तने से आप लिपट गए, चिमट गए, जैसे एक माँ अपने रोते हुए लाडले मासूम बच्चे को दिलासा दिलाती है, तसल्ली देती है, उस तने से चिमट कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तसल्ली दिलाने लगे। ये तो दरख्त है, दरख्त में नबी की मोहब्बत दाखिल हो गई। और ये पहाड़ जबल उहद, आप फरमाया करते थे उहद जबल युहिब्बुना व नुहिब्बुहु, आप फरमाया करते थे उहद पहाड़ ये ऐसा पहाड़ है जो हमसे मोहब्बत करता है और हम उससे मोहब्बत करते हैं। और जब एक मरतबे आप अपने तीन जलीलुल कद्र सहाबा अबू बकर उमर उस्मान रजी अल्लाह अन्हु अजमईन के साथ उहद पे चढ़े थे, तो उहद पहाड़ झूम उठा, उहद पहाड़ लरज उठा, और आपको ये कह के खामोश कहना पड़ा था उस वक्त, उहद फ इन्ना अलैका नबियुन व सिद्दीकुन व शहीद,
ईमान, ए वहद पार खामोश रहे, आज तेरे माथे पे एक नबी है, एक सिद्दीक है और दो शहीद हैं। और मुस्लिम शरीफ की वो जो हदीस आती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, इन्नी लआरिफु हजरन बिमक्कत कान युसल्लिमु अलैया, इन्नी लआरिफु हजरन बिमक्कत कान युसल्लिमु अलैया, के लोगो मक्के में एक ऐसा पत्थर मैं जानता हूं कि जब कभी मैं उस गली से गुजरता था वो पत्थर मुझे सलाम किया करता था। हज़रते गिरामी बताओ, ये दरख्त है और ये पत्थर है और नबी की मोहब्बत उसके दिल में दाखिल हुई है, ये अबू जहल है, ये अबू लहब है, ये वलीद बिन मुगीरा है, और नबी की मोहब्बत उनके दिलों में जगह ना पा सकी। क्या ये इस बात का सबूत नहीं है कि इंसान का दिल सख्त होता है तो इतना सख्त होता है कि पत्थर भी उसके सामने शर्मा जाए और लहब भी उसके सामने शर्मा जाए। इसलिए कुरान ने कहा तुम कसत कुलूबुकुम, तुम्हारे दिल सख्त हो गए, फहिय कल हिजारती व अशद्द कसवा, वो पत्थरों की मानिंद है, ये पत्थरों से भी ज्यादा सख्त है। हज़रते गिरामी, दिलों की सख्ती का मतलब क्या है, दिलों के सख्त होने का माने क्या है? देखो, दिल सख्त होने का मतलब यह है कि दिल सख्त हो जाए और कोई नसीहत की बात असर ना करे, कोई वाज नसीहत असर ना करे, कोई बयान असर ना करे। अल्लाह का जिक्र कर रहा है जबान से, दिल पे उसका कुछ असर नहीं हो रहा है, कुरान मजीद सुन रहा है, कुरान मजीद का कोई असर नहीं हो रहा है, नमाज पढ़ रहा है, नमाज का उसके दिल पे कोई असर नहीं हो रहा है। ये दिलों की सख्ती होती है, दिल जब सख्त हो जाता है इबादत और रियाजत का कोई असर दिल पे दिल कबूल नहीं करता। सलफ में से किसी का कौल अहले इल्म ने नकल किया है, वो कहा करते थे कि अपने दिल को तीन मुकामात पे तलाश करो, अपने दिल को तीन औकात में तलाश करो। कहा तीन औकात क्या है? कहा इंद तिलावत कुरान करीम, कुरान की तिलावत के वक्त अपने दिल को तलाश करो, और वफी सला नमाज में अपने दिल को तलाश करो, वफी हिलक जिक्र जिक्र की मजलिसों में, इल्म की मजलिसों में, बयानात की मजलिसों में अपने दिल को तलाश करो। अगर इन तीन मकामात पे तुम्हें तुम्हारा दिल मिलता है तो समझ जाओ कि तुम्हारा दिल जिंदा है, और अगर इन तीन मुकामात में तुम्हें तुम्हारा दिल नहीं मिलता है तो अल्लाह ताला से कोई नया दिल मांगो कि तुम्हारा दिल मुर्दा हो चुका है। क्या मतलब? मतलब यह है कि कुरान पढ़ते हुए अपने दिल का जायजा लो और देखो कि इस तिलावत का असर दिल पे हो रहा है कि नहीं, कुरान सुन रहे हैं तो अपने दिल का जायजा लो और देखो कि सुभान अल्लाह इस तिलावत का असर दिल पे हो रहा है कि नहीं। कुरान तो वो कलाम है जिसके बारे में अल्लाह ने कहा कि अगर हम पहाड़ों पे भी नाजिल कर दें, पहाड़ भी रेजा रेजा हो जाएं, लो अंजलना हादल कुरान आला जबल लरायतहु खाशियन मुतसद्दियन मिन खशियतिल्लाह, इस कुरान को अगर हम पहाड़ पे उतार देते तो तुम देखते कि ये पहाड़ अल्लाह की खशियत और अल्लाह के खौफ से लरस कर रेजा रेजा हो जाता। जिस कलाम से पत्थर भी रेजा हो जाए, उस कलाम का जरा बराबर असर हमारे दिल पे ना हो तो समझ जाओ कि हमारा जमीन मुर्दा हो चुका है। इसी तरह से कहा नमाज में तलाश करो, नमाज पढ़ते हुए देखो तुम्हारे दिल में रब्बुल आलमीन की मोहब्बत का एहसास, रब्बुल आलमीन के खौफ और डर का एहसास पाया जा रहा है कि नहीं, खुशू की कैफियत पाई जा रही कि नहीं। नमाज में भी तुम्हारे दिल की वही हालत है जो दुकान में रहती है, बस स्टैंड में रहती है, तो अल्लाह से दिल मांगो कि तुम्हारा दिल मुर्दा हो चुका है। और खुतबों की मजलिस में, बयानात की मजलिस में, वाज़ो नसीहत की मजलिस में अगर वाज़ो नसीहत की बातें सुन रहे हैं, दिल पे असर नहीं हो रहा है तो समझ जाओ कि तुम्हारा दिल मुर्दे हो चुका है, अल्लाह ताला से कोई नया दिल मांगो। अल्लाह की गिरामी, दिल सख्त क्यों होते हैं? बहुत सारे असबाब हैं और मैं समझता हूं कि जो इलाज आपके सामने मौलाना मोहतरम ने बताया उसी से आप ये मतलब निकाल सकते हैं कि दिल क्यों सख्त होते हैं। मैं आपके सामने अपने मुख्तसर से वक्त में दिलों की सख्ती के कुछ असबाब जिक्र करके अपनी बात खत्म करता हूं। देखो, इंसान का दिल जो सख्त हो जाता है ना, उसके कुछ वजूहात हैं, कुछ असबाब हैं, बहुत सारे हैं, जिन अहम मैं आपके सामने जिक्र कर रहा हूं। सबसे पहला और बुनियादी सबब यह है कि इंसान के पास हक बात पहुंचे, सच्चाई पहुंचे और उसे समझ में भी आ जाए कि ये हक है, ये सच्चाई है, और उसके बावजूद कबूल ना करे, कबूल करने में देर करे, टाल मटोल करे। हक बात समझ में आ जाने के बाद, सच्चाई के पहुंच जाने के बाद अगर इंसान उसको मानने और कबूल करने में टालमटोल करता है, खामखा देर करता है, तो यहां दिलों पर सख्ती तारी हो जाती है। अल्लाह ताला ने सातवें पारे के इख्तिताम पे फरमाया
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة هم المشركين کی دلوں کو اور ان کی نگاہوں کو پلٹ دیتے ہیں بدل دیتے ہیں اس وجہ سے کہ وہ پہلی مرتبہ ایمان نہیں لائے جب حق ان کے پاس پہنچا ہدایت ان کے پاس پہنچی وہ جان چکے تھے حق کو سمجھ چکے تھے حق کو حق کی حقانیت ان پر واضح ہو چکی تھی اس کے باوجود وہ ایمان نہیں لائے تو ہم نے ان کے دل بدل دیے ہم نے ان کے دل پھیر دیے حضرات گرامی دلوں کے سخت ہونے کا ایک سبب یہ ہے کہ سچائی کے آ جانے کے بعد اور حق کے آ جانے کے بعد انسان اس کو قبول کرنے میں ٹال مٹول کرے اور دیر کرے اور دلوں کی سختی کا ایک اور سبب ایک اور وجہ یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے کیے گئے عہد و پیمان اور اللہ تعالیٰ سے کیے ہوئے وعدوں کو بھلا دیں اللہ تعالیٰ سے کیے ہوئے وعدوں کو فراموش کر دیں اس سے دل سخت ہو جاتے ہیں کیا مطلب ہے اللہ سے کیسے وعدہ کرتے ہیں بیمار ہو گئے فرض کرو بیمار ہو گئے جی ہاں اور اندیشہ تھا کسی بڑی بیماری کا ہم نے بڑی دعائیں کی پروردگارا صحت دے دے تندرستی دے دے سلامت رکھ دے باقی زندگی تیرے دین کے ہو کر گزاریں گے متقی بن کر گزاریں گے مسجد کے ہو کر گزاریں گے اس تندرستی مل گئی بیماری چلی گئی اللہ سے کیے ہوئے اس وعدے کو نبھایا نہیں وہی رفتار بے ڈھنگی جو پہلے تھی سو اب بھی ہے وہی غفلت وہی شہوتوں کے پیچھے وہی نفس کی غلامی جو وعدے بیماری کی حالت میں اللہ سے انسان نے کیے تھے وہ وعدہ اگر انسان بھول جاتا ہے انسان کے دل پہ سختی طاری ہو جاتی ہے غریب تھا کوئی انسان غریب تھا نادار تھا دعائیں کرتا ہے پروردگارا اگر تو میری تجارت میں برکت دے گے مال و دولت دے گے تو میں اس دولت کو تیرے راستے میں رکھ لٹاؤں گا تیرے دیندار بن جاؤں گا دین کے راستے میں خرچ کروں گا رب العالمین نے اس کی دعائیں سنی تجارت میں برکت ادا کی دولت دی مال دیا ثروت ادا کی اور اللہ سے کیے ہوئے سارے وعدے بھول گئے تو یہیں سے دلوں پہ سختی طاری ہو جاتی ہے دسواں پارہ پڑھو اللہ تعالیٰ کہتا ہے وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهِ وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهِ لَئِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ لَنَصَّدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ فَلَمَّا آتَاهُمْ مِنْ فَضْلِهِ بَخِلُوا بِهِ وَتَوَلَّوْا وَهُمْ مُعْرِضُونَ قرآن کہتا ہے کچھ انسان ایسے ہیں جو اللہ سے وعدہ کرتے ہیں اے اللہ اگر تو ہمیں مال و دولت دے گا اپنے فضل سے نوازے گا تیرے راستے میں ضرور صدقہ کریں گے فلما آتاهم من فضله جب اللہ نے انہیں مال دے دیا اپنے فضل سے انہیں نواز دیا بخلوا به مال کی محبت میں گرفتار ہو کر بخیل بن گئے وتولوا وهم مورزون اور اپنے وعدے کو بھلا دیا اللہ سے کیے ہوئے عہد و پیمان کو فراموش کر دیا اس کا نتیجہ کیا ہوا قرآن کہتا ہے فَآقَبَهُمْ نِفَاقًا فِي قُلُوبِهِمْ فَآقَبَهُمْ نِفَاقًا فِي قُلُوبِهِمْ إِلَى يَوْمِ يَلْقَوْنَهُ بِمَا أَخْلَفُوا اللَّهَ مَا وَعَدُوهُ وَبِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ چونکہ انہوں نے اللہ کے ساتھ وعدہ خلافی کی اللہ سے کیے ہوئے عہد و پیمان کو بھلایا خرچ کرنے کا وعدہ تھا اللہ کی دولت دینے کے بعد خرچ نہیں کیا قرآن کہتا ہے اللہ سے کیے ہوئے وعدے کو توڑنے کی وجہ سے ہم نے ان کے دلوں پہ نفاق طاری کر دیا ان کے دل سخت کر دیے اب وہ ان کے دل نصیحت حاصل کرنے کے قابل نہیں رہے اللہ حضرات گرامی یہ جو اللہ کا عہد و پیمان ہے اللہ کے عہد و پیمان میں قسم بھی آتی ہے آپ نے قسم کھائی تھی اللہ کی قسم فلا کام نہیں کروں گا قسم کو نبھانا ہے زندگی میں قسم کو نبھانا ہے اگر قسم توڑ دی آپ نہیں کروں گا قسم کھائے تھے کر دیے تو کفارہ ادا کرنا قسم کا ٹھیک ہے قسم توڑ بھی دیے اور کفارہ بھی ادا نہیں کر رہے یہ اللہ تعالیٰ کے عہد و پیمان کو توڑنا ہے اس سے بھی دل سخت ہو جاتے ہیں اسی طرح نظر مانی آپ نے نظر مانی تھی کہ فلاں کام اگر میرا ہو جائے تو اللہ کے راستے میں اتنے روپے صدقہ کروں گا فلاں عبادت کروں گا کام ہو گیا آپ نظر پوری نہیں کرتے ہیں کام ہو گیا نظر پوری نہیں کرتے ہیں یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ وعدہ خلافی ہے اور اس سے بھی دل سخت ہو جاتے ہیں تو یہ دلوں کی سختی کا دوسرا سبب ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ہم جو وعدے کرتے ہیں اپنی دعاؤں میں اپنی مناجاتوں میں ان وعدوں کو ہم بھلا دیں اسی طرح حضرات گرامی دلوں کی سختی کا ایک سبب یہ بھی ہے کہ انسان لغویات میں بیکار کی مجلسوں میں بیکار کی گفتگو میں اور بیکار کی بات چیت میں جو زیادہ سے زیادہ حصہ لیں اس سے دل سخت ہو جاتے ہیں محترم بھائیوں ترمذی کی روایت ہے ابن عمر رضی اللہ عنہما راوی ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا تکثر الکلام بغیر ذکر اللہ
कहा आगे बात करना हो, जबान को हरकत देनी हो, अल्लाह के जिक्र में हरकत दो, बेजा गुफ्तगु ना किया करो, बेकार की बातें ना किया करो। فَإِنَّ كَسْرَةَ الْكَلَامِ بِغَيْرِ ذِكْرِ اللَّهِ قَسْوَةٌ لِلْقَلْبِ, इसलिए कि अल्लाह के जिक्र को छोड़कर बेजा गुफ्तगु करते रहेंगे, बेकार की बातें करते रहेंगे, इससे दिल सख्त हो जाता है। وَإِنَّ أَبْعَدَ النَّاسِ مِنَ اللَّهِ القلب القاسي وان ابعد الناس من الله القلب القاسي, اور اللہ تعالی سے سب سے زیادہ دور وہ دل ہوتا ہے جو دل کے سخت ہوتا ہے۔ جس انسان کا دل سخت ہو جائے وہ انسان اللہ تعالی سے سارے انسانوں میں سب سے زیادہ دور رہتا ہے۔ تو حضرات گرامی, لغویات سے بچنا چاہیے, بیکار کی گفتگو سے بچنا چاہیے, لا یعنی گپ شپ سے بچنا چاہیے, اور دلوں کی سختی بہت بڑی بدبختی ہے۔ بزار کی روایت ہے, انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اربع من الشقاء, اربع من الشقاء, آپ نے فرمایا چار باتیں ایسی ہیں جو انسان کے بدبخت ہونے کی علامت ہیں, انسان کے بدبخت ہونے کی پہچان ہیں۔ پہلی بات جمود العین, جمود العین, کہ جس انسان کی آنکھوں کو اللہ کے ڈر اور اللہ کی خوف سے آنسو بہانے کی توفیق نہ ملتی ہو, جو آنکھ کبھی اللہ کے ڈر سے اللہ کی محبت سے آنسو نہ بہاتی ہو, کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بدبخت ہے وہ انسان جس کی آنکھوں کو آنسو بہانا نہیں آتا۔ اور فرماتے ہیں وقسا القلب, جس کا دل سخت ہو وہ انسان بھی بدبخت ہے۔ وطول العمل, اور جس شخص کی ارمانیں دنیا میں بڑی طویل ہیں, بڑی لمبی ہیں, لمبی لمبی ارمانیں لے کے بیٹھا ہے, لمبی لمبی 50-60 سال کی عمر ہے, اس کی ارمانیں اتنی ہیں کہ 600 سال کی زندگی بھی مل جائے تو ارمانیں پوری نہ ہو, تو العمل, جس شخص کی کیفیت یہ ہوتی ہے بدبخت ہے وہ انسان۔ والحرص علی الدنیا, اور دنیا کے حرص, دنیا کی لالچ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس شخص کے اندر یہ چیزیں جمع ہو جائیں بڑا بدبخت انسان ہے۔ حضرات گرامی, اسی طرح سے دلوں کی سختی کا ایک عام سبب انسان کثرت سے گناہ کرتا جائے, کثرت سے گناہ کرتا جائے, توبہ کی توفیق نہ ہو, استغفار کی توفیق نہ ہو, گناہ پر گناہ کرتا جائے, اس سے بھی دل سخت ہو جاتے ہیں۔ دوسری صدی ہجری کے بہت بڑے محدث, بہت بڑے بزرگ, بہت بڑے ولی عبداللہ ابن المبارک رحمت اللہ علیہ کے دو مشہور شعر ہیں عربی زبان میں, وہ کہتے تھے رأیت الذنوب تمیت القلوب وقد یورث الذل ادمانها وترک الذنوب حیات القلوب فخیر لنفسی کا عصیانها وهل افسد الدین الا الملوک واحبار سوء ورهبانها۔ عبداللہ بن مبارک کہتے ہیں رأیت الذنوب تمیت القلوب, میں دیکھ رہا, میں دیکھتا ہوں کہ گناہوں سے دل مر جاتے ہیں, گناہوں سے دلوں پر موت طاری ہو جاتی ہے۔ وقد یورث الذل ادمانها, اور مسلسل گناہ کرتے رہنے سے بسا اوقات انسان پر ذلت طاری ہو جاتی ہے۔ وترک الذنوب حیات القلوب, کہتے ہیں وترک الذنوب حیات القلوب, دل کی زندگی چاہتے ہو تو گناہ چھوڑ دو, دل کو زندہ رکھنا چاہتے ہو تو گناہ چھوڑ دو۔ فخیر لنفسی کا عصیانها, اور نفس کی ہر بات مان کر مت چلا کرو, نفس کی مخالفت کرو, نفس کی نافرمانی کرو, نفس جو چاہتا ہے اس کے خلاف کرو, اسی سے تمہارا نفس اپنے کنٹرول میں آئے گا۔ تو بھائیو, انسان کثرت سے گناہ پر گناہ کرتا رہے, توبہ نہ کرے, استغفار نہ کرے, اس سے بھی دل سخت ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح اہل علم میں لکھا ہے کہ تین اور کام ایسے ہیں کہ ان سے بھی دل سخت ہو جاتے ہیں۔ ضرورت سے زیادہ کھانا, ضرورت سے زیادہ کھانا, پیٹ بھر کے ضرورت سے زیادہ کھانا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, ما مل ابن آدم وعاء شر من بطنی, ابن آدم نے اپنے پیٹ سے بدتر کوئی اور برتن نہیں بھرا ہے, انسان نے اپنے پیٹ سے بدتر کوئی اور برتن نہیں بھرا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کھانا مثالی کھانا وہ ہے, ایک سلس پیٹ کھانا کھاؤ, ایک سلس پیٹ پانی کے لیے رکھو اور ایک سلس سانس لینے کے لیے رکھو۔ انسان اگر ہمیشہ کھاتا رہے, زیادہ سے زیادہ کھاتا رہے, آخری حد تک کھاتا رہے, یہ بھی دلوں کی سختی کا ایک سبب ہے۔ اور اسی طرح سے کثرت سے کھانا, کثرت سے سونا, کثرت سے سونا, اس سے بھی دل سخت ہوتے ہیں۔ سونے کے جو اوقات شریعت نے بتائے ہیں بس ان اوقات میں سونا چاہیے, اور جن اوقات میں شریعت نے منع کیا, مثال طور پر عشاء سے پہلے, حدیثوں میں آتا ہے عشاء سے پہلے شریعت نے سونے کو سخت ناپسند کیا ہے۔ اور جو شخص عشاء سے پہلے سوتا ہے دیکھو اس کی طبیعت میں کیسی بیزارگی آتی ہے,
इशा से पहले कभी सोकर देखो तबीयत कैसी मुकद्दर होती है। लेकिन वही शरीयत ने दोपहर में कैलूला करने का हुक्म दिया, दोपहर में सोकर देखो तबीयत में कैसी चुस्ती आती है, सुभान अल्लाह। तो बेजा सोने से, जरूरत से ज्यादा सोने से भी इंसानी दिल सख्त होता है। कसरत से खाना, कसरत से सोना, और इसी तरह से कसरत से हंसना, कसरत से हंसना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल क्या था? आप मुस्कुराते थे, मुस्कुराओ बहुत अच्छी बात है, हंसना और मुंह खोल के हंसना, कह कह लगा के हंसना, ऐसी हंसी, यहां हंस रहे हैं तो चार पड़ोसियों तक आवाज जा रही है, ये मोमिनाना हंसी नहीं कहलाती। और ऐसी हंसी से इन कसरत की तुम्ही तुल कुलूब, कि कसरत से इंसान अगर हंसता है तो इससे इंसान के दिल पर मौत तारी हो जाती है। भाइयों असबाब बहुत हैं, मैंने चंद असबाब गिनाए, इंसान इन असबाब से परहेज करे, इन असबाब से खुद को बचाए, उसका दिल जिंदा रहता है, दिल पे जिंदगी तारी रहती है। और अगर इन असबाब में से कोई भी एक सबब इंसान के दिल में आ जाए तो इंसान का दिल, इंसान के दिल पे मौत तारी हो जाती है। अगर हमें ये जायजा लेना हो हमारा दिल जिंदा है कि नहीं, हमारा दिल जिंदा है या मुर्दा है, जायजा लेना हो तो फिर कुरान पढ़ते वक्त जायजा ले लो, नमाज में जायजा ले लो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ते थे, क्या हालत होती, वफी सदरी अजीज उनका अजीजुल मरजल, आप नमाज पढ़ते थे और आपके दिल से ऐसी आवाज आती जैसे हांडी में अगर पानी उबल रहा हो, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोने की वजह से आपके दिल से बहालत नमाज ऐसी आवाज आ रही होती जैसे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रो रहे हो, जैसे कि किसी हांडी में जो है पानी उबल रहा हो। और याद रखना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसी तरह से दिल की जिंदगी की एक अलामत यह है कि कुरान को सुनकर आंसू जारी हो जाएं, वाज़ो नसीहत को सुनकर दी आंखों से आंसू जारी हो जाएं। आंख अगर आंसू बहाती है, जिस आंख से आंसू बह जाए अल्लाह की कसम, और वो दिल कभी मुर्दा नहीं हो सकता। आंख और दिल में बड़ा गहरा ताल्लुक है, आंख और दिल में बड़ा गहरा रब्त है। दिल मुतासिर होता है तो वह असर आंखों से आंसू की शक्ल में जाहिर होता है। जिस शख्स की आंखों से आंसू बह जाए उस शख्स का जमीर, उस शख्स का दिल कभी मुर्दा हो नहीं सकता। और जिसने आंसू बहा दिया खुश नसीब है वो शख्स। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ऐनान ला तमस्सुहुम अन्नारु अबदा, आप फरमाते हैं दो आंखें ऐसी हैं, दो आंखें ऐसी हैं कि नारे जहन्नम कभी उन आंखों को जलाएगी नहीं, दो आंखें ऐसी हैं कि जहन्नम की आग कभी इन दो आंखों को छुएगी नहीं। आप फरमाते हैं ऐनुन बकत मिन खशियतिल्लाह, पहली वो आंख जो अल्लाह के खौफ से आंसू बहाए, अल्लाह के डर से आंसू बहाए, जन्नत और जहन्नम के तस्किरे को सुन के आंसू बहाए, किताबुल्लाह को सुन के आंसू बहाए, वाज़ो नसीहत को सुन के आंसू बहाए। ऐसी आंख कभी नारे जहन्नम इसको छू नहीं सकती। अल्लाह ने नारे जहन्नम को ऐसी आंख पे हराम कर दिया है। वही नुनबात तहरुसु फी सबीलिल्लाह, और दूसरी आंख वो आंख जो इस्लामी मुल्क की सरहद पर पहरा देते हुए जागती है। इस्लामी मुल्क की सरहद पर दुश्मन के हमले का खौफ है, नींद है, नींद को कुर्बान करके एक शख्स इस्लामी मुल्क की सरहद पर पहरा देता है तो ऐसे शख्स की आंख को भी नारे जहन्नम जलाएगी नहीं। हजरते गिरामी, जहां तक पहली बात है आंखों से आंसू बहाना और अपने दिलों को जिंदा करना, ये मेरे आपके सबकी बस में है। अपने दिलों को नर्म करो, और नर्म करने के जो असबाब और जो इलाज पहली तकरीर में आपने सुने हैं उन असबाब को अपनी जिंदगियों में अपनाने की कोशिश करो। मैं इसी पर अपनी गुफ्तगू खत्म करते हुए अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि परवरदिगार आलम सबसे पहले कहने वाले को और सब सुनने वालों को तौफीक अता फरमाए कि हम अपने दिलों को नर्म करें। रब्बुल आलमीन हमें दिलों की सख्ती से अपने फजलो करम से नजात दे। अल्लाह करे आमीन। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।